क्या आपको पता है कि आजकल पक्षी क्यों खत्म हो जा रही है? नहीं पता है, मैं बताऊं। पर उससे पहले अगर एक तरफ राक्षस और दूसरी तरफ आपकी माँ हो तो आप किसे पसंद करोगे? माँ को पसंद करने वाले लोग वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो प्लीज। दोस्तों, माँ के लिए लाइक सब्सक्राइब करने में 1 सेकंड भी नहीं लगेगा और हर साल लाखों पक्षी इससे मर जाते हैं। इसलिए शोधकर्ताओं ने सिर्फ एक ब्लेड को काला रंग देकर प्रयोग किया। जैसे ही वह तेजी से घूमने लगता है, वह अकेला काला ब्लेड दिखाई देने लगता है और इससे धुंधलापन दूर हो जाता है और तीनों घूमते हुए ब्लेड दिखाई देने लगते हैं। पक्षी उन्हें जल्दी पहचान लेते हैं और अपनी दिशा बदल लेते हैं, जिससे मृत्यु दर लगभग 70% कम हो जाती है।